देखो, बिल्डिंग बनाने से पहले जमीन को सबसे पहले डायनामिक कॉम्पैक्ट मशीन से दबाया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि मिट्टी से एयर पॉकेट्स निकल जाएं और मिट्टी और भी ज्यादा डेंस हो जाए। लेकिन अगर आपको घर बनाने के लिए मिट्टी को कॉम्पैक्ट करना है तो इन भारी मशीनों का इस्तेमाल आपका घर तो मजबूत बना देगा, लेकिन पड़ोसियों की इमारतों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए लोग छोटी जगह के लिए स्टैंपिंग हैमर का इस्तेमाल करते हैं। इस हैमर को एक बार स्टार्ट करने पर ये अपने आप जंप लगाने लगता है। इस हैमर का वजन करीब 100 किलो होता है, इसलिए ये अपने ही वजन से जमीन को कॉम्पैक्ट कर देता है। इसमें केवल एक ही इंसान की जरूरत होती है जो इसे सही